हमें सांस लेने के लिए हमारे लंग्स की ज़रूरत होती है। ये हम सब जानते हैं कि हम सांस अपने नाक से लेकर हवा जो है हमारे लंग्स में जाती है और वहीं पर उसका गैसियस एक्सचेंज होता है। कोरोना काल में जो ये वायरस है ये हमारे लंग्स पर ही अटैक करता है। अब लंग्स किसी वजह से, सिर्फ कोरोना वायरस की वजह से नहीं, किसी डिसीज़ की वजह से अगर ख़राब हो जाएं या प्रॉपर वर्क नहीं कर पाएँ तो उस कंडीशन में जिस मशीन का हम यूज़ करते हैं उसे वेंटिलेटर कहते हैं। आज का ये वीडियो वेंटिलेटर की जानकारी देने के लिए बना है। तो वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल व्यूअर्स, मैं हूँ शाहिन खान। चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। वेंटिलेटर का नाम हम में से कईयों ने पहले से सुन रखा है, लेकिन जब से कोरोना की ये पैंडेमिक सिचुएशन आई है तो अब तो हर कोई वेंटिलेटर को जानने लगा है। इस लाइफ सेविंग डिवाइस ने वैसे भी बहुत से मरीज़ों की जान बचाई है, बट कोरोना पेशेंट की जान बचाने में इसने बहुत मदद की है और अभी इसकी डिमांड भी बहुत बढ़ती जा रही है। तभी तो इसका प्रोडक्शन बढ़ाया जा रहा है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा पेशेंट की जान बचाई जा सके। इस वीडियो में आपको वेंटिलेटर की जानकारी तो दी ही जाएगी, साथ में इसकी ज़रूरत कब कब पड़ती है ये भी बताया जाएगा। तो वीडियो के एंड तक बने रहिए पूरी जानकारी लेने के लिए। जो मेडिकल वेंटिलेटर है वो ऐसे पेशेंट की जान बचाने में हेल्प करता है जो सांस नहीं ले पा रहे हैं या जिन्हें सांस लेने में बहुत ज़्यादा तकलीफ़ हो रही है। इतनी तकलीफ़ हो रही है कि खुद से सांस लेना उनके लिए पॉसिबल नहीं हो रहा। हमें मालूम है कि रेस्पिरेटरी सिस्टम के ज़रिए ही हम सांस लेते हैं, जिसमें ऑक्सीजन लंग्स तक जाती है और वहाँ से पूरे बॉडी तक पहुँचाई जाती है। जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो लंग्स से पूरी बॉडी के बाहर की जाती है। ये भी हमें मालूम है कि कोरोना वायरस लंग्स पे अटैक करता है और लंग्स सीरियस कंडीशन में प्रॉपर काम नहीं कर पाता है। अब ऐसी कंडीशन हो जाती है कि सांस प्रॉपर नहीं मिल पाती। ऐसी कंडीशन में ये मशीन लंग्स की मदद करता है, यानी वेंटिलेटर की मदद से ब्रीदिंग प्रॉब्लम को ठीक किया जा सकता है। रेस्पिरेटरी फेलियर यानी जब पेशेंट की बॉडी में ऑक्सीजन नहीं पहुंच पाती है या सांस लेने में उसे बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती है, तब उसे वेंटिलेटर पे रखा जाता है। ऐसी कंडीशन को रेस्पिरेटरी फेलियर कहा जाता है। वेंटिलेटर से ऑक्सीजन लंग्स तक पहुंचाने के लिए मास्क लगाया जाता है, बट अगर कंडीशन बहुत सीरियस है तो उसे ब्रीदिंग ट्यूब की ज़रूरत पड़ सकती है। जब इस ब्रीदिंग ट्यूब को यूज़ करते हैं तो उस वक्त पेशेंट बातचीत नहीं कर सकता है, ना कुछ खा पी सकता है। वेंटिलेटर प्रेशर का यूज़ करके पेशेंट को ऑक्सीजन रिच एयर लंग्स में पहुंचाते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड रिच एयर बॉडी के बाहर निकाली जाती है। ऐसा करने से पेशेंट को ऑक्सीजन मिलती है और कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकल जाती है। बेसिकली वेंटिलेटर लंग्स में एयर पुश करते हैं और इस एयर में नॉर्मल ऑक्सीजन से ज़्यादा ऑक्सीजन बढ़ा हुआ होता है। इसमें एक ह्यूमिडिफायर भी होता है जो एयर सप्लाई में हीट और मॉइस्चर भी ऐड कर देता है ताकि ये एयर पेशेंट के बॉडी टेम्परेचर से मैच कर सके। तो इस तरीके से वेंटिलेटर मशीन कई पेशेंट को आर्टिफिशियल ब्रीथ प्रोवाइड करती है जिससे वो सांस ले सकते हैं। लेकिन इसके ज़्यादा इस्तेमाल से या कुछ दिनों हफ्तों से ज़्यादा इस्तेमाल करने से इसके बहुत सारे साइड इफ़ेक्ट भी हैं। ये वेंटिलेटर मशीन लंग्स को डैमेज कर सकती है। न्यूमोथोरैक्स यानी हमारे लंग्स में छोटे छोटे होल या बहुत सारे होल भी बना सकती है। वोकल कॉर्ड को भी इससे प्रॉब्लम हो सकती है। तो मेडिकल वेंटिलेशन का यूज़ तभी करना है जब बहुत ज़्यादा सांस लेने में तकलीफ़ हो या इतनी प्रॉब्लम हो कि खुद से सांस ना ली जा सके। आई होप आपके लिए ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव होगी। वीडियो पसंद हो तो लाइक करें, चैनल को भी सब्सक्राइब करने ऐसी मज़ेदार वीडियो देखने के लिए।